हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू ओशियन ऑफ नॉलेज। प्रकृति की सुंदरता हमारी चारों ओर बिखरी हुई है। आइए इस बार जानते हैं कुछ रंग बिरंगे पक्षियों के बारे में। पफिन। अटलांटिक पफिन बिल्कुल एक खिलौने की तरह दिखाई देता है। इसकी आंखें और चोंच बहुत ही खूबसूरत होते हैं। इसे समुद्री तोता भी कहा जाता है। उड़ने के साथ साथ यह पानी में छलांग लगाने में भी माहिर होते हैं। यह पानी में करीब 60 मीटर की गहराई तक जा सकते हैं। वुड डक। वुड डक नॉर्थ अमेरिका के दलदली इलाकों में पाया जाता है। यह दुनिया के सबसे खूबसूरत पक्षियों में से एक है। यह पानी में और पेड़ों की खो में रहते हैं। मेल पक्षी की खासियत यह है कि उसकी आंखें लाल होती हैं। किल बिल्ड टक्विन। यह ज़्यादातर साउथ अमेरिका के कोलंबिया में पाया जाता है। इसकी लंबाई 40 सेंटीमीटर और वजन लगभग 4 किलोग्राम तक होता है। इसकी चोंच पर हरा, लाल और पीला मिला जुला रंग होता है और चोंच के मुकाबले इसका शरीर छोटा होता है। गोल्डन पीजेंट। मूल रूप से चीन में पाया जाने वाला गोल्डन पीजेंट दिखने में बहुत शानदार लगता है। सुनहरे और लाल रंग के होने के कारण इस पक्षी को यह नाम मिला है। ब्लू जे। ब्लू जे दुनिया के सबसे बुद्धिमान और सुंदर पक्षियों में से एक है और ज़्यादातर नॉर्थ अमेरिका में पाया जाता है। उड़ते समय इनके पंखों का नीला रंग अलग अलग शेड्स में दिखाई देता है। ये थे कुछ अनोखे पक्षियों के नाम। इसी के साथ हमारा ये वीडियो समाप्त होता है। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। अगर आपने हमारा ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिए। हम ऐसे ही रोमांचक वीडियो के साथ आपसे मिलते हैं। थैंक्स फॉर वॉचिंग।